दोस्तों इस रोड पर बहुत बड़ा गड्ढा बना दिया जाता है और पुलिस की गाड़ी वहां पर आने वाली गाड़ियों को रोकने के लिए खड़ा दी जाती है। इतने में रोड से एक हैवी कंटेनर आता है जो तेजी के साथ आता है और इस गाड़ी को धक्का देकर गड्ढे के अंदर गिर जाता है और पूरी तरह से टूट फूट जाता है। नंबर 2 पर इस रोड पर अनजाने में एक रेड कार आती है जो तेजी के साथ इसके ऊपर से निकल जाती है और पूरी तरह से क्रैश हो जाती है। नंबर 3 देखने से पहले अगर इंडियन आर्मी से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। नंबर 3 पर इस रोड पर एक एम्बुलेंस आती है जो बिना देखे इस गड्ढे के अंदर गिर जाती है और पूरी तरह से टूट जाती है।